दोस्तों नमस्कार। आज मैं एक ऐसे पौधे के औषधीय गुणों की जानकारी दे रहा हूँ जो हर घर में उपलब्ध है और आसानी से हर जगह मिल सकता है। दोस्तों वह पौधा तुलसी का है। दोस्तों आयुर्वेद में तुलसी के पौधे को आयुर्वेदिक गुण का खजाना माना जाता है। इसकी उपयोग घरेलू उपचार में भी किया जाता है। इस पौधे को धार्मिक महत्व भी बहुत है। इसका उपयोग चाय बनाकर किया जा सकता है, इसकी रस का उपयोग किया जा सकता है या सूखे पाउडर बनाकर भी किया जा सकता है। इसके मुख्यतः विटामिन, कैल्शियम, जिंक और आयरन पाया जाता है। दोस्तों इसमें मुख्यतः विटामिन सी हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। दोस्तों तुलसी में एंटीबैक्टीरिया गुण पाया जाता है जो हमारे शरीर को हर तरह की बीमारी से लड़ने के लिए एक नई शक्ति प्रदान करता है। दोस्तों खाली पेट में अगर तुलसी के पत्ते खाने से तनाव दूर हो जाता है। ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल में रखता है तुलसी के पत्ते। दोस्तों तुलसी के पत्ते खाने से जोड़ों का दर्द और सूजन कम होने लगता है और गठिया जैसे बीमारी में भी यह लाभदायक होता है। दोस्तों इसकी रस पाचन में भी बहुत उपयोगी है। कोरोना काल में भी इसकी रस के लोग बढ़ चढ़कर उपयोग किए और कोरोना जैसे महामारी से भी छुटकारा पाए। तुलसी ही एक ऐसी पौधा था जो कोरोना काल में भी सबके लिए सहायक रहा और लाभदायक रहा। दोस्तों मेरे मित्रों यह तुलसी का पौधा खांसी के रोग में भी बहुत ही असरदायक है। दोस्तों 10 से 15 पत्ती इसका लेकर मुंह में अच्छी तरह से इसको चबाएं और इसकी रस को अपने अंदर घोंटें तो खांसी जैसे बीमारी में बहुत ही कारगर उपयोगी होता है। तो ये हमारे घर में रोपा जाता है। इसके कारण क्या होता है कि हमारे घर में 24 घंटा ऑक्सीजन प्रदान होते रहता है। इसके द्वारा एंटीबैक्टीरिया गुण के कारण बीमारियों से लड़ने में इसके ऑक्सीजन बहुत ही लाभदायक होता है। अगर आप हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और हमारी वीडियो को लाइक करते रहें ताकि हम और भी नए वीडियो आप लोग को सामने